राम भक्तों के लिए सरकार का बेशकीमती तोहफा। ऐसी मान्यता है कि रामेश्वरम आने वाले श्रद्धालुओं की यात्रा धनुषकोडी में डुबकी लगाकर ही पूरी होती है। धनुषकोडी की रेलवे लाइन और स्टेशन 1964 में आए रामेश्वरम चक्रवात में नष्ट हो गया और पिछली सरकारों ने इसे दोबारा बनाने की जरूरत नहीं समझी। रामेश्वरम में भगवान राम की भक्ति के लिए जाने वाले श्रद्धालुओं को सरकार ने बेशकीमती तोहफा दिया है। केंद्र सरकार ने रामेश्वरम को धनुषकोडी से जोड़ने के लिए ब्रॉड गेज रेलवे लाइन बिछाने की मंजूरी दे दी है। इस नई रेलवे लाइन के साथ साथ रेलवे तमिलनाडु में पुराने पम्बन पुल के स्थान पर नया पुल भी बनाएगी। ये पुल तमिलनाडु में मंडपम को रामेश्वरम से जोड़ता है। पुल का निर्माण आधुनिकतम प्रौद्योगिकी से होगा। नए पुल में बीच का हिस्सा लिफ्ट की भांति सीधे ऊपर नीचे होगा ताकि ऊंचे जहाज भी आसानी से गुजर सके। इसके लिए पुल की ऊंचाई 3 मीटर अधिक रखी जाएगी। पुराने पुल को खोलने बंद करने की प्रक्रिया मैनुअल है, जबकि नए पुल का संचालन पूर्णतः ऑटोमेटिक होगा। इस पुल और रेलवे लाइन के बनने के बाद रामेश्वरम की यात्रा श्रद्धालुओं के लिए आसान हो जाएगी।